गांव के तालाब पर एक पुरानी नाव पड़ी थी। लकड़ी सफ़ेद पड़ चुकी थी, पेंट सूख कर दरारें पड़ गई थीं, लेकिन उसकी आंखें जले हुए मोती की तरह तालाब को ही निहारती रहतीं। कभी उसमें हंसी खिलखिलाहट सवार हुआ करती थी, मछली पकड़ने जाते बच्चे, गांव के प्रेमी जोड़े अपनी बातें छिपाते, ये नाव सबको समेट लेती थी। लेकिन अब बच्चे बड़े हो गए थे, प्रेमी जोड़े शादी कर चुके थे, और नाव अकेली तालाब के किनारे दिन गिन रही थी। उसे डर था कि कहीं वो इसी तरह सड़ न जाए, एक बेकार याद बनकर रह जाए। एक शाम राजू गांव लौटा। बड़ी कंपनी में नौकरी छोड़ शहर की चकाचौंध से तंग आकर वो लौटा था। आंखों में एक अनबुझी तलाश थी, दिल में एक खालीपन। तालाब पर जाकर नाव को देख उसका मन बेचैन हुआ। राजू बचपन में इसी नाव में बेलियां खेला करता था। वो उसके साथ बड़ा हुआ था, उसकी खुशियों का साक्षी था। उसके हाथ पड़ते ही नाव को जैसे पहचान हो गई। लकड़ी में कंपन हुआ, मानो कह रही हो, हमें फिर से जीने दो। राजू ने तय किया। उसने पुराने नाविक साबू से टूटी नाव की मरम्मत करवाई, उसे नया रंग दिया। फिर उसने तालाब के किनारे एक छोटी सी चाय की दुकान लगाई। लोग चाय पीने आते, नाव की कहानियां सुनते, राजू की बेचैनी को छूते। धीरे धीरे नाव फिर जिंदगी से जुड़ गई। बच्चे चाय पीने की आड़ में बेलियां करते, प्रेमी जोड़े उनकी नाव की सवारी के लिए लाइन लगाते। शाम को गांव के बुजुर्ग नाव पर बैठकर तालाब को निहारते, पुरानी यादें सींचते। राजू उनका किस्सागो था, हर कहानी में वो एक धागे की तरह सबको जोड़ता था। वो बूढ़ी नाव अब नए सफर पर थी। वो सिर्फ लकड़ी की नाव नहीं रह गई थी, वो गांव की धड़कन बन गई थी, रिश्तों का पुल बन गई थी। राजू को भी उसमें अपना सुकून मिला था, वो खालीपन भर गया था। उसने सीखा था कि जिंदगी में नया पाने के लिए पुराने को जिंदा रखना जरूरी होता है। नदी धीरे धीरे बहती है, समय भी ऐसे ही बहता है। लेकिन कुछ यादें ठहर जाती हैं, कुछ रिश्ते टूटते नहीं, कुछ सफर पुराने जहाजों में भी खूबसूरत होते हैं। बूढ़ी नाव और राजू की कहानी इसी खूबसूरती का सबूत है।